हम लोग 10 पर निकलने वाले हैं, तो आप हमारा वीडियो देखिए। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो के अंदर बहुत कुछ हमें दिखाया है और एलईडी सर्किट लाइट को कैसे आप रिपेयरिंग कर सकते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए शुरू करें वीडियो। आज हम एलईडी सर्किट पैनल को 3 तरीके से रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। और एक बात आपको बता देते हैं, हम बाहर घूमने के लिए आए हैं रांची, तो यहाँ पर साउंड रिकॉर्डिंग ठीक से नहीं होगा, इसलिए म्यूजिक के साथ ही आपको देखना पड़ेगा। और आज 5 जनवरी है, 2024 है, तो आप म्यूजिक के साथ देखिए। अब हर एक पार्ट को देखिए। और इस सर्किट लाइट को जब ख़राब हो जाएगा तो ड्राइवर सर्किट भी ख़राब हो जाएगा तब भी रिपेयरिंग कर सकते हैं, और एलईडी स्ट्रिप भी ख़राब हो जाएगा तब भी रिपेयरिंग कर सकते हैं, और सब कुछ ख़राब हो जाएगा तब भी रिपेयरिंग आप कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करिए। और ऐसा इलेक्ट्रॉनिक्स का काम देखना, सीखना और जानना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।
फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।